ମାନଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରି ସେମାନଙ୍କୁ ଆଜି ଭାରତର ପ୍ରତ୍ୟେକ ନାଗରିକ ଅତି ଗର୍ବର ସହିତ ତାକୁ ସ୍ମରଣ କରାଉଛନ୍ତି। ଆଜି 23ତମ କାର୍ଗିଲ ବିଜୟ ଦିବସ ଅବସରରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ତରଫରୁ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛୁ। ବନ୍ଧୁଗଣ, ରାଜ୍ୟ ସରକାର ବିଜୁ ଜନତା ଦଳର ନବୀନ ବାବୁଙ୍କ ସରକାର ଅନେକ ଗରିବ ଲୋକଙ୍କର ଯେଉଁ ଅର୍ଥ ଟ୍ୟାକ୍ସ ଆକାରରେ ଆସୁଛି, ସେ ଟ୍ୟାକ୍ସକୁ ଆୟୁଧ କରି ନିଜର ପ୍ରଚାର ସର୍ବସ୍ୱ କରୁଛନ୍ତି। ବିଭିନ୍ନ ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ସରକାର ନିଜର ବିଭିନ୍ନ ଆଳ ଦେଇକି ପ୍ରଚାର କରିକି ନିଜର ପ୍ରଶଂସା ସାଉଁଟିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି। ସେତେବେଳେ କାଶୀପୁରରେ ଘଟଣା ସରକାରଙ୍କର ମୁଖା ଖୋଲି ଦେଉଛି। ଏହି ଅବସରରେ କାଶୀପୁରରେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଲୋକ ଦୁର୍ଦ୍ଦଶାରେ ଅଛନ୍ତି, ତାକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମର ରାଜ୍ୟ ସଭାପତି ଶ୍ରୀ ସମୀର ମହାନ୍ତିଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ତିନି ଦଳୀୟ ଉଚ୍ଚସ୍ତରୀୟ ବିଧାୟକମାନେ ଯାଇଥିଲେ। ଏକ ଉଚ୍ଚସ୍ତରୀୟ କମିଟି ସେଠିକି ସରଜମିନ ତଦନ୍ତ କରିବାକୁ ଯାଇଥିଲେ। ଦେଶର ବିଶେଷ କରି ରାଜ୍ୟର ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଅବସ୍ଥା ଅଛି, ପୁରା ଦେଖିବାକୁ ଯାଇକି ସେଠି ସରଜମିନ ତଦନ୍ତ କରିକି ଆସିଛନ୍ତି। ସେ ଟିମ୍ର ନେତୃତ୍ୱ ନେଉଥିଲେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ବିଧାୟକ ଦଳର ମୁଖ୍ୟ ସଚେତକ ମୋହନ ମାଝୀ, ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ଉପସଭାପତି ତଥା ରେଙ୍ଗାଲି ବିଧାୟକ ନାଉରୀ ନାୟକ, ଏବଂ ଗଜପତିର ପାଲ୍ଲାକାମୁଡ଼ିର ବିଧାୟକ ତଥା ଜିଲ୍ଲା ସଭାପତି ଗଜପତିର କେ ନାରାୟଣ ରାଓ ମଧ୍ୟ ସେଥିରେ ଥିଲେ। ସେଠି ସ୍ଥାନୀୟ ନେତା କାଳିରାମ ମାଝୀ, ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ନେତୃତ୍ୱମାନେ ମଧ୍ୟ ସେଠି ସହଯୋଗ କରିଥିଲେ। ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସେ ଯେଉଁ ହୃଦୟ ବିଦାରକ ଘଟଣାକୁ ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ରଖିବା ପାଇଁ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର ଯେଉଁ ଡିଡିମ ପିଟୁଛନ୍ତି, ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗର ବିକାଶକୁ ନେଇକି ଲୋକଙ୍କ ସ୍ୱାର୍ଥକୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜୀବନ ତାଙ୍କର କେମିତି ମୂଲ୍ୟବାନ, ସେ 5T ଆଧାରରେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ମୋ ସରକାର ଆଧାରରେ, ତାର ସହି ତଦନ୍ତ ରିପୋର୍ଟ ଦେବା ପାଇଁ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି। ଶ୍ରୀ ମୋହନ ମାଝୀଙ୍କୁ ସିଏ ତଥ୍ୟ ରଖିବେ। ଆଜି ଯେଉଁ ଏଠି ପ୍ରେସ୍ କନଫରେନ୍ସ ଚାଲୁଅଛି, ସେହି ଶୁଭ ଅବସରରେ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ସମସ୍ତ ଗଣମାଧ୍ୟମର ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ ଏବଂ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ମୋ ତରଫରୁ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଏବଂ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛି। ଆଜିକାର ପ୍ରେସ୍ କନଫରେନ୍ସରେ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ରେଙ୍ଗାଲି ସମ୍ବଲପୁରର ବିଧାୟକ ଶ୍ରୀ ନାରୁ ନାୟକ ମହୋଦୟ, ଏବଂ ପାରଳାଖେମୁଣ୍ଡିର ବିଧାୟକ କେ ନାରାୟଣ ରାଓ, ଏବଂ ବିଜେପିର ରାଜ୍ୟ ପ୍ରବକ୍ତା ଠାକୁର ରଞ୍ଜିତ ଦାସ ମହାଶୟ, ଏବଂ ଆମର କୋଅର୍ଡ଼ିନେଟର ସୁଜିତ ଦାସ। ଗତ 24 ତାରିଖରେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ବିଧାୟକମାନଙ୍କର ଏକ ଟିମ୍ ରାୟଗଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାର କାଶୀପୁର ଅଞ୍ଚଳକୁ ଗସ୍ତ ହୋଇଥିଲା, ଏବଂ ଆମେ ସମସ୍ତେ ବିଗତ ଦିନର ଯେଉଁ ଘଟଣା ଘଟିଛି କାଶୀପୁର ବ୍ଲକ ଅଞ୍ଚଳରେ ଟିକିରି ଏବଂ ସେ ଟିକିରି ଆଖପାଖ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯେଉଁ ଘଟଣା ଘଟିଛି, ଝାଡ଼ା ବାନ୍ତି ଦ୍ୱାରା ପାଖାପାଖି 14 ଜଣ ଲୋକଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି, ଆଉ ସେ ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ମୋ ନେତୃତ୍ୱରେ ଆମେ 2 ଜଣ ବିଧାୟକ ଏବଂ ରାୟଗଡ଼ାର ବିଶିଷ୍ଟ ଆଦିବାସୀ ନେତା ତଥା ଆଦିବାସୀ ମୋର୍ଚ୍ଚାର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ କାଳିରାମ ମାଝୀ ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ, ଏବଂ ରାୟଗଡ଼ାରେ ମଧ୍ୟ ଅନ୍ୟ ନେତୃବୃନ୍ଦ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ। ଏବଂ ସେଠି ଯେତେବେଳେ ଆମେ କାଶୀପୁର ଅଞ୍ଚଳ ପରିଦର୍ଶନ କଲୁ,
टिकरी टिकरी गाँ को जाइलु टिकरी पंचायत एवं आउ गोटे पंचायत गाँ पंचाड़ी बोली गोटे गाँ को आम जाइलु एवं से मेडिकल को भी देखिलु एवं से अंचल को परिदर्शन कलापुर से जहाँ आम बास्तव चित्र देखिलु एवं गणमाध्यम जहाँ प्रकाशित होती भयंकर यह निश्चित भाव में एक हृदय विदारक घटना विशेष करी आम अनुसंधान जहाँ जानलु जे सेठिकार दूषित पानीय जल पीवा द्वारा एवं सेठी सुषम खाद्य मध्य मिलून कारण ये घटना घटी एवं एठी से अंचल आम देखिलु जे सेठी ड्रेन रो सुविधा नहीं सेठी आपंकर पीवा पानी रा व्यवस्था नहीं गोटे बंध अच्छी टिकरी गाँ अंचल से बंध सहित गोटे ट्याप पानी रा व्यवस्था कराई मेसीन द्वारा से पानी उठुची एवं से ट्याप लोकंर घर घर सामने जो किसी स्टैंड पोस्ट लगी तले जो पाइप कनेक्शन करिबार योजना अच्छी पाइप भी अच्छी स्टैंड पोस्ट भी अच्छी किंतु पाइप कनेक्शन से स्टैंड पोस्ट रे नहीं आम जहाँ देखिलु फोटो मध्ये आम पाखे अच्छी आम आपण पाखे रखिपरू से पाइप रे पानी आसे बंधरु पानी आसे एवं ट्याप से स्टैंड पोस्ट रे पानी बाहर नहीं से जो भूमि सहित तो लागिकरी अच्छी जो पाइप टी से पानी आसे अर्थात जिते बड़े वर्षा पानी एवं आसूँ ड्रेन मध्य देकरी गोटे रास्तार दुईपटे ढालू कराई एवं मझीरे ड्रेन कराई से ड्रेन मझीरे करी स्टैंड पोस्ट दिखाई एवं से पाइप गुड़िक अच्छी जिते ड्रेन पानी आसे पाइप भितर पशि जाए एवं जिते बंध पानी ट्याप जगह छड़ा जाए से सहित दुई पानी मिशि जाए एक आम आम सरजमीन तदंत हालापर आम आखिरे देखिलु एवं से ही कारण दूषित पानी व्यवहार करुवा कारण संगठित ए घटना घटी एक जिला प्रशासन एवं राज्य सरकार विलंबरे हेले स्वीकार करिछंती तम कहिबा कथा होउछि यही जो अभावनीय घटना आम देखिलु एवं सेथिरे गोटे कथा सरकार कहउछंती जे तांकर समस्त विकासर चित्र सामने जो देखउछंती एवं से विकासर चित्र जा देखउछंती निश्चित भाबरे एहा होउछि से तांकर विकास करथुबा जो दाबी करउछंती से विकास दाबी प्रति गोटे निष्ठुर उपहास ये एवं से दृष्टि नुआरु एटी जो भाई भाव में आम प्रति गाँ गाँव विकास करूँ रास्ता करूँ पीवा पानी व्यवस्था करुच्छू वास्तवता गोटे अलग एवं केवल कागज कलम कागज कलम सरकार घोषणा करवा गोटे कथा हूँ अलग ये आपण मानक गोटे अवगत करने चाहूँगी जे आपण मैंने समस्त जानते विगत दिन में ये बिजु जनता दल सरकार समय 2002 मसीह 2004 मसीह 2003 मसीह आपंकर 2006 मसीह 2007 मसीह आमर प्रति वर्ष यही ब्लॉक रे काशीपुर ब्लॉक रे धारा बांती हुए एवं किसी लोक एमती बेमार पड़ती मेडिकल जाती एवं सेमानकर सेठी मृत्यु एवं विशेष करके 2007 मसीह जो धारा बांती होता ता एक महामारी रूप नहीं से आपंकर काशीपुर ब्लॉक समेत काशीपुर अंचल संलग्न थिबा कलाहांडी जिलार आपंकर थुआमूल रामपुर एवं आपंकर कोरापुर जिलार लक्ष्मीपुर एवं गजपति जिलार मोहना ब्लॉक को मध्य संक्रमित होता एवं से पाखापाखि शताधिक लोक एक महामारी रूप नहीं शताधिक लोक मृत्यु मुखरे करथिले एवं जहाँ परवर्ती पर्यायर जहाँ जना पड़ा से आपंकर केवल खाद्य सुषम खाद्य अभाव नुह पीवा पानी एवं सुषम खाद्य अभाव ये घटना घटी जहाँकि आज ये रिपोर्ट मध्य से ही गोटे कथा आज दोहराऊ मो कह कथा एवं जो घटना घटी ए 14 जन लोकंर मृत्यु किंतु सरकार तांकर रिपोर्ट दर्शाऊ जे अद्यावधि 9 जन लोकंर मृत्यु होली जदि प्रकृत 9 जन लोक मृत्यु बोली बाकी लोक गुड़िक स्वाभाविक मृत्यु होने कहते जदि अन्न 4-5 जन स्वाभाविक मृत्यु होती सरकार निकट में मुझे दाबी रखी
जे वास्तविक से जो चार पांच जन मृत्यु होती शव व्यवच्छेद करी शव व्यवच्छेद पोस्टमार्टम करी रिपोर्ट से दाखल करेंगे कि जदि सरकार सत कथा कहार अच्छी तेल से आमको जदि तार रिपोर्ट दाखल करें जापरबू जो सेगुड़ स्वाभाविक मृत्यु हो बंधुगण मुझे कहना चाहूँगी अनेक समय दक्षिण ओडिशा रो कोरापुट जिला रायगढ़ जिला कलाहांडी जिला ये अंचल विभिन्न अघटन सब घटी थाए एवं विशेष करके 1999 मसीह जितेबले कांग्रेस शासन चली ओडिशा प्रदेश में से एक महावात्या जोबाला से समय काशीपुर अंचल एक विश्वर चर्चित घटना घटी एवं से समस्त जानी आंब कोईली खाई किभली भाव में काशीपुर अंचल लोक मैंने मृत्युवरण करते एक आंतर्जातिक घटना आकार में परिप्रकाशित होता एवं अन्य एक घटना जहाँ मुझे कहूँ कलाहांडी जिले में आपंकर अनाहार मृत्यु पिला बिक्री और अन्य पटे यो रायगढ़ जिलार अखाद्य खाई जेभली भाव झाड़ाबंती लोक मृत्यु करवा ये घटना को बारंबार बारंबार घटले सरकार से कौन प्रकार गोटे तहार परमानेंट सॉल्यूशन अर्थात दीर्घ म्यादी यार समाधान सूत्र बाहर कर पारे ना जहाँकि बारंबार ये घटना आज घटू एणु एवं जो घटना घटला मोर कह कथा हूँ 2022 मसीह घटना घटला एशेष कर जो घटना घटी 2007 एवं 2007 मसीह आप कलेरा जो कहते 01 अगावा बायोटाइप एल टोर यही नामक जो आपंकर जीवाणु यही कलेरा जो बाहरी ये गोटे भयंकर जीवाणु भारत बर्षर केवल यही रायगढ़ जिला और कलाहांडी जिला यही अंचल वर्षा दिन में यह देखा दे था एवं जो घटन मरी जो आम पंचाड़ी गाँव को जाइलु काशीपुर ब्लक पंचाड़ी ग्राम से दी जन को आम भेटिलु से दी जन सारा दी घंटार मृत्यु अर्थात यही जो बिभ्रियो कलेरा आक्रांत होता थे से झाड़ा जाइले सेकेंड बार जिते बड़े तार अधघंटा 45 मिनट पर आउे झाड़ा गले परवर्त पर्यायर सेनसलेस पूरा देह शुष्क हो जाता है दि घंटा भितर जीवन चली जाइए औषध दे पारे ना मेडिकल को भी से नहीं पारि नभली भयंकर भाव में आक्रमण करचारू से जितेबले आपंकर नलकूर व्यवस्था अचल हो जाए एवं पीवा पानी जो ट्याप व्यवस्था से आपंकर विशुद्ध पानी आसूना पा पाइप फाटी जाइए नाल सहित संजोग कारण नाल पा से आपंप्रे कनेक्शन होकर जितेबले लोकों पाख को आसी से पा द्वारा लोक मैंने जीवन हईजा रोग द्वारा एवं ये भी कलरा द्वारा मृत्यु हो दृष्टिकोण मोर कह कथा हो बारंबार ये घटना घटलापर मध्य राज्य सरकार यह ध्यान दौना तार परमानेंट सॉल्यूशन करूना अर्थात सुषम खाद्य देवा एवं विशुद्ध पानी जोगेबा दृष्टिकोण सरकार एथिरे फेल मारी आपंकर संपूर्ण भाव में ना अच्छी जातीय खाद्य सुरक्षा योजना रे आपंकर पड़ी कार्ड भी आज नहीं अनेक लोकों पाखरे एवं खाद्य सुरक्षा जो राज्य स्तरीय राज्य खाद्य सुरक्षा आईन जो करेक लोक पड़ी कार्ड आज देवर अनेक लोक को वंचित कर जदि से पड़ी कार्ड दे था से चाउल एवं अन्यान्य रेशन सामग्री पाई तेल आज से आंब कोईली भाया आंब टाकुआ कोईली भाया खाई आज ये घटना मझे मझे घटू घटी न था एणु ये जो अखाद्य खाई एवं जो दूषित पा जोटा मुझे आपंपाई ट्याप जो पा व्यवस्था करें ट्याप बर्तमान दूषित पा आसूँ द्वितीय सरकार आउ गोटे मेगा प्रकल्प करुँचंती बारंबार घोषणा करुँचंती ओडिशा प्रदेश में एवं 2022 मसीहा सुधा सारा ओडिशा प्रत्येक परिवार को ये मेगा प्रकल्प द्वारा आम विशुद्ध पानी जल जोगेदेबू बोली से काशीपुर ब्लॉक रे मध्य आपंकर एक मेगा प्रकल्प सामने योजना 2018 मसीह घोषणा करते काशीपुर ब्लॉक 24 टी ग्राम पंचायत एवं रायगढ़ ब्लॉक 4 पंचायत को मिसई जो मेगा प्रकल्प करते से आपंकर 298 कोटी टंका योजना घोषणा करते यही 4 वर्ष भितर 2018-2022 ये 4 वर्ष भितर से प्रकल्प एवं आरंभ होगापी जाऊँगी आरंभ होम आरंभ होगी 6 मास है
तो पांच वर्षर ये प्रोजेक्ट 2023 मसीह सर कथा 2022 मसीहा है एपर्तंत ये प्रोजेक्ट आपंकर सर आरंभ हो 298 कोटी अर्थात 300 कोटी टंकार प्रकल्प आरंभ होते सुधा ये काम आरंभ हो पारिना आपंकर के प्रकल्प सर पांच वर्षर प्रोजेक्ट ये वर्ष आरंभ होती आहरी पांच वर्ष लगे अर्थात 2030 मसीहा कि 2035 मसीह सर तो सेते बड़े पर्यंत ये लोक मैंने विशुद्ध पानी पाइबार वंचित हे से दृष्टिकोण ये भयंकर भाव में आगामी दिन में विशुद्ध पानी मिलबार संभावना नहीं मेगा प्रकल्प ना आपंकर संपूर्ण भाव में नलकूप व्यवस्था बंद कराई नलकूप नुआ आसब ना एवं बोरवेल आसब ना ट्यूबवेल आसब ना एवं आपंकर जो नलकूप अचल अच्छी रिपेयरिंग करूना से दृष्टिकोण ये जो भयंकर चित्र आज देखा जाऊँगी निश्चित भाव में आगामी दिन में ओडिशार भविष्य आहरी जटिल जाऊँगी बंधुगण मु शेष ये कथा कहना चाहूँगी जे गत किसी दिन पूर्व आपंकर ओडिशा सरकार विश्व खाद्य कार्यक्रम द्वारा कुआडे उच्च प्रशंसित होती बोली आपण मैंने समस्ते शुणी और गणमाध्यम प्रकाशित होता एवं माननीय मुख्यमंत्री निजे रूम को गस्त करते विदेश को जाते एवं से गस्त करिया भितर ओडिशार खाद्य सुरक्षा योजना को एक मॉडल बोल करी से प्रचार करते घोषणा से करते ठीक मुख्यमंत्री रूम रु फेरला परवर्ती पर्यायर तार 15 दिन भितर काशीपुर एभरी एक अघटन घटी जहाँकि आज सारा ओडिशा रे चहल पकई लोक मैंने आज किभरी भाव से बचे एवं आज अनेक लोक केवल एथिरे खाली काशीपुर नुह आपंकर कोरापुट जिला आपंकर मालकानगिरी जिला नवरंगपुर जिला एवं आपंकर कलाहांडी जिला गजपति जिला पर्यंत दक्षिण भारत जिते जिला अच्छी 8-9 जिला को वर्तमान यही कलेरा आज व्यापीबा आरंभ करिछि एवं सेथिरे आपंकर डाक्टरखाना रे आपंकर से टिकरी डाक्टरखाना रे जणे भी डाक्टर नाही गोटे मेडिकल अच्छी डाक्टर ना आज पर्यंत एवं जन को घटना घटला डाक्टर जन को डेपुटेसन में पठाई।